हेलो व्यूअर्स, आज एक सिंपल होम रेमेडी देखेंगे खांसी ज़ुकाम के लिए, वो भी लहसुन के साथ। इसके लिए हम लेंगे 4 से 5 कलियां लहसुन, वो भी छिलके के साथ। इसको अच्छे से क्रश करके ले लीजिएगा और इसके बाद आप लीजिए एक सॉस पैन, उसमें डालिएगा 1 गिलास पानी। ये सिर्फ एक जन के लिए मैं बता रही हूँ। और उसके बाद पानी गर्म होते ही इसमें आप क्रश किया वाला लहसुन को डालिएगा। उसके साथ आपको डालना है आधा चम्मच नमक और पानी को अच्छे से गर्म होके उबलने दीजिएगा। इसके बाद आप स्टव ऑफ कर सकते हैं। ये जो इलाज मैं बता रही हूँ ये बहुत ही अच्छा है, हम खुद घर पे यूज़ करते हैं जब हमें खांसी ज़ुकाम होता है। ये देखिए, अभी मैंने गैस ऑफ कर दिया है। ये पानी को ठंडा होने दीजिए, ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए, हल्का सा गर्म होना चाहिए। फिर उसके बाद छन्नी से इसको छान लीजिएगा ग्लास में, और इसको सुबह उठते ही और रात को सोने से पहले इससे गार्गल करना है। और गार्गल मतलब खुला करना है। और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है, इसको करके देखिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।